गुड इवनिंग फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल जस्ट चिल आउट। आज आप लोगों के पास लेकर आया हूँ एक नया कॉकटेल ब्रांडी बेस। देखिए मेरे पास एक लोकल ब्रांडी है, उसी से मैं बनाऊँगा एक कॉकटेल। इसके लिए मैं लिया हूँ नींबू, एक होल नींबू लिया हूँ, और लिया हूँ लौंग, दालचीनी एंड तुलसी का फ्लावर। साथ में लिया हूँ हनी। इसमें एक अच्छा सा कॉकटेल बनाऊंगा। अभी मौसम बहुत ही ख़राब है, ओमिक्रॉन चल रहा है, इसमें से कफ एंड कोल्ड बहुत हो रहा है, तो इसलिए मैं घर में एक अच्छा सा कॉकटेल बना के मैं देखता हूँ तबीयत कैसा ठीक होता है कि नहीं। मेरा कफ एंड कोल्ड हुआ है, इसलिए मैं ये ट्राई कर रहा हूँ। बहुत ही ख़राब ही हालत है मेरा, इसलिए मैं एक कॉकटेल बना के दिखा रहा हूँ गर्म पानी से। देखिए इसके लिए मैं 2 टीस्पून हनी लिया हूँ एक गिलास में। हैंडल वाला गिलास चाहिए क्योंकि गर्म पानी दूंगा ना, थोड़ा सा पकड़ने के लिए मुश्किल होगा, इसलिए मैं हैंडल वाला गिलास लिया हूँ। उसमें 2 टीस्पून हनी दिया हूँ। अब उसमें एक नींबू दूंगा, नींबू का रस दूंगा। बहुत ही इस कॉकटेल पीने से इम्यूनिटी पावर बढ़ेगा, कफ एंड कोल्ड दूर हो जाएगा मेरे ख्याल से। कुछ कोरोना कुछ नहीं है, नॉर्मल कफ एंड कोल्ड में ही बोलता है कोरोना हुआ है। देखिए ये जो पीता है थोड़ा ये पी के देखिएगा, आपका कफ एंड कोल्ड दूर हो जाएगा, तबीयत भी बहुत ही अच्छा होगा। इसके लिए मैं एक लोकल ब्रांडी लिया हूँ। देखिए हेनरिक ब्रांडी। मैं ग्लास में दालचीनी दे रहा हूँ, साथ में वो जो तुलसी का फूल लिया हूँ फ्लावर, वो भी ग्लास में डाल दे रहा हूँ। अब उसको गर्म पानी से अच्छा से एकदम गर्म पानी होना चाहिए, पूरा बॉइलिंग वाटर एक गिलास में डाल दे रहा हूँ। इसको अच्छा से भिगा के रखूँगा गर्म पानी में। देखिए पूरा पानी दे रहा हूँ गर्म पानी। अभी कफ एंड कोल्ड बहुत ही हो रहा है, मौसम बहुत ख़राब है, इसलिए ये ड्रिंक्स बहुत अच्छा ही चलेगा मेरे ख्याल से। ग्लास में पूरा डुबा के रखा जब तक इसका फ्लेवर ना आ जाए पानी में, दालचीनी और तुलसी पत्ता का। आप लोग इसको बॉयल करके भी कर सकते हैं। दालचीनी और तुलसी पत्ता को बॉइलिंग वाटर में बॉयल करके उसको पानी को लेके उसको बना सकते हैं, मगर मैं इसी तरह से बनाया हूँ। मैं और एक लौंग को दूंगा ग्लास में। लौंग दूंगा तो ग्लास में मुंह में अटेगा लगेगा, तो इसलिए मैं लेमन में अटक दे रहा हूँ। अच्छा से लेमन में डाल दिया, एक एक करके मैं लेमन में देखिए पूरा अटक दिया। अब इसके बाद इसको मैं गर्म पानी गिलास में डाल दूँगा, जैसे उसका भी फ्लेवर आ जाएगा पानी के साथ, तो भी ये इम्यूनिटी पावर बहुत ही अच्छा बढ़ेगा। ये अच्छा कॉकटेल होगा। इसको हॉट टोडी भी बोलता है, तो हॉट टोडी में तुलसी पत्ता का फ्लावर नहीं जाता है। मैं दिया हूँ दालचीनी भी दिया हूँ, जैसे इसका गला का जो कफ एंड कोल्ड है वो अच्छा हो जाएगा, इसलिए ये मेरा तरीका से बनाया हूँ। कोई ये हॉट टोडी की तरह है मगर हॉट टोडी नहीं है, ये अलग थोड़ा इंग्रेडिएंट्स में दिया हूँ, इसलिए मैं ये उसको हॉट टोडी नहीं बोलता हूँ। ये मैं सिंपल मेरा एक तरीका कॉकटेल है। अब इसको छान के दूसरा गिलास में ले रहा हूँ, क्योंकि तुलसी पत्ता का फ्लावर जो है मुंह में लगेगा, इसलिए मैं दूसरा गिलास में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। 15 मिनट 20 मिनट हो गया, सोख हो गया, तो इसको मैं दूसरा गिलास में पानी ले रहा हूँ। अब भी इस गिलास में पी सकता है, मगर इसमें गिलास में मुंह में लगेगा, इसलिए मैं दूसरा गिलास में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। इसके लिए मैं 60 ml ब्रांडी ले रहा हूँ।
एकदम थोड़ा सा कड़ा होना चाहिए। 60 से ज़्यादा भी होगा तो अच्छा होगा, मिनिमम 60 लेना ही पड़ेगा। मेरी तबीयत खराब है, बहुत कोल्ड है, कफ एंड कोल्ड बहुत चल रहा है, बुखार भी हुआ है, इसलिए मैं घर में ही बैठ के ही बना रहा हूँ। ये थोड़ा गर्म पानी और हनी जो है पीने से गला क्या खुसखुस चला जाएगा। ये पूरा ड्रिंक्स रेडी हो गया, थोड़ा सा मिक्स कर दे रहा हूँ। अब इसको धीरे धीरे पीना चाहिए क्योंकि गर्म है। पीने के टाइम लिक्विड कम होना चाहिए, ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, क्योंकि 15-20 मिनट तो सेट करके रखा हूँ। मेरे पास एक ये थोड़ा मिनीचर है तो मैं इसको नहीं लिया, बाद में दूसरा कॉकटेल में दिखाऊंगा। इसको रख देता हूँ, अभी जो लोकल है मैं उसी को कर रहा हूँ। थोड़ा सा पी के देखता हूँ। अच्छा है, गला के लिए अच्छा है।